الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وجاء في الحديث فقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر تنكح المرأة لأربع ولمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاذفر بذات الدين ترمت يداك أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ پیار اور محبت کے ساتھ پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على محمد في اخر كلامنا اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان اور کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو اسلام جیسی دولت سے نوازا ہے۔ گزشتہ تین جمعہ سے ایک عنوان آپ کے سامنے چل رہا تھا، امید ہے کہ اس کے کچھ باتیں آپ لوگوں کے دل و دماغ میں ہوں گی۔ امانت داری اور وعدے کو وفا کرنا منافقین کی علامتیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمنوں کے امانتوں کو ان کے مالکوں تک پہنچانا اور ان کے دشمنوں کے وعدوں کو پورا کرنا، یہ سارے باتیں آپ لوگوں کے سامنے آ چکی تھیں۔ ہم مسلمان ہیں، ہم اسلام کو فالو کرتے ہیں، ہم اللہ کے احکامات کی اتباع کرتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کی اتباع کرتے ہیں۔ ہم دیندار ہیں، ہم دین والے ہیں، دنیا والے نہیں ہیں۔ ہم کون ہیں؟ دین والے ہیں، دنیا والے نہیں ہیں۔ دین والے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور سنتوں پر چلتے ہیں۔ ہم رسم والے، ہم رواج والے اور ہم دنیا والے نہیں ہیں۔ یہ بات یاد رکھے، اللہ رب العزت نے اس بندوں کے لیے جو بھی احکامات نازل فرمائے ہیں اس سارے کے سارے احکامات فطرت کے مطابق ہیں۔ جو انسان کے نیچرلی اعتبار سے فطرت میں ہوتی ہیں وہ سارے احکامات اللہ نے اتارے ہیں۔ اگر کوئی ہم کو سمجھ میں نہیں آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے سمجھ کا قصور ہے۔
उस अहकाम का कसूर नहीं है, वो अहकाम का कसूर नहीं है। जिस तरह से हम कहते हैं कि 1 करोड़ पे 30 लाख का टैक्स हुकूमत को देना है, तो वहां पर दलील देते हैं कि हुकूमत जो है उस 30 लाख का दूसरे कामों में इस्तेमाल करती है, सड़कें बनाती हैं, पानी का इंतजाम करती हैं, बिजलियों पर खर्चा करती हैं, हॉस्पिटलों पे खर्चा करती हैं, ये दलाइल देकर अपने आप को चुप कराते हैं। लेकिन जब ज़कात की बारी आई तो अल्लाह कहते हैं 1 लाख पे 2500 देना है, 1 लाख पे 2500 देना है, तो वहां पर हमारी क्या हो जाती है, सारी दलीलें खत्म हो जाती हैं कि अल्लाह 2500 कहां से निकालेंगे, हमारे पास तो माल है ही थोड़ा, हमारे पास तो कैश है ही नहीं, 2500 रुपए हम कैसे देंगे। यहां पर हमारी क्या हो जाती है, सोच बदल जाती है। हालांकि कुरान करीम कहता है कि यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदकात, सूद जो है ये माल को घटा देता है और सदकात और खैरात और ज़कात ये माल को बढ़ा देता है, माल को क्या कर देता है, माल को बढ़ा देता है। बज़ाहिर 1 लाख में से 2500 रुपए कम होते हुए नजर आएंगे बज़ाहिर, लेकिन अल्लाह कहते हैं मैं ये 2500 के बदले में मन जा अबिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा, मैं 10 गुना बढ़ा के तुम्हें अता करूंगा। कितना गुना? 10 गुना। और जो बकिया माल बचा हुआ है अल्लाह कहते हैं मैं उस माल की हिफाजत भी करूंगा। दोनों जिम्मेदारी, हुकूमत अगर किसी के माल की हिफाजत की जिम्मेदारी लिए तो हम उस पर एतबार कर लेते हैं। हालांकि जिस पर एतबार किया गया है मौत उसको भी आनी है, जिस बैंक पे एतबार किया गया है कभी ना कभी उस बैंक का दिवालिया निकलना भी है। होता है या नहीं होता? अचानक बैंक क्या हो गया, उसका दिवालिया निकल गया, अब क्या करेंगे, चक्रा काटते हुए। तो जिस पर एतबार किया वह खुद दूसरे का मोहताज है, तो क्यों ना हम अल्लाह पर एतबार करें, क्यों ना हम अल्लाह पर क्या करें, एतबार करें और अल्लाह पर भरोसा करें। फिर देखो हमारी जिंदगी में कैसी खूबसूरतियां आती हैं, कैसी खुशियां आती हैं, कैसे राहतें आती हैं, कैसी आफियतें आती हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जितने भी अहकाम नाजिल फरमाए तमाम अहकाम में कुछ ना कुछ अल्लाह ने हिकमतें रखी है, कुछ ना कुछ अहकाम में अल्लाह ने हिकमतें रखी है। कुछ हिकमतें हमारे सामने जाहिर होती हैं, कुछ हिकमतें अल्लाह ने मसलहत के तहत छुपाया हुआ होता है। अगर समझ में नहीं आया तो इस पर उंगली नहीं उठाना चाहिए कि यार अल्लाह ने जिहाद को क्यों फर्ज किया, यार अल्लाह को भूखा रख के क्या मिलेगा, रमजान में रोजे रख के अल्लाह को क्या मिलेगा, अल्लाह को हमारा माल ज़कात में निकालने पर अल्लाह को क्या मिलेगा, ये सवाल नहीं उठाना चाहिए, सवाल नहीं उठाना चाहिए। इसी तरह नमाज ये भी अल्लाह का हुक्म है, इसी तरह माँ बाप की फरमा बरदारी ये भी अल्लाह का हुक्म है, इसी तरह अमानतदारी ये भी अल्लाह का हुक्म है, वादे को पूरा करना ये भी अल्लाह का हुक्म है, और इसी तरह गुनाह से बचना, जिना से बचना अल्लाह का हुक्म है, शराब से बचना अल्लाह का हुक्म है, निकाह का करना भी ये भी अल्लाह का हुक्म है, निकाह का करना भी ये भी अल्लाह का हुक्म है। ये जो निकाह है, मैंने आप हजरात के सामने खुतबे में एक आयत करीमा तिलावत फरमाई जो उमूमी एतबार से जहाँ कहीं भी निकाह होता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने दौर में सहाबा का जब निकाह पढ़ाया है तो निकाह के अंदर जो खुतबा पढ़ा जाता है उन खुतबों में ये 3-4 आयतें तिलावत की जाती है। उसमें से एक आयत मैंने आप लोगों के सामने बयान की, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वक़ूलू क़वलन सदीदा, यह आयत करीमा। फिर चंद अहादीस पढ़ी जाती है निकाह के ताल्लुक से, तो अल्लाह के रसूल की बहुत सारी हदीसें हैं, लेकिन मौका और महल के एतबार से और वक्त की शरास के एतबार से मुख्तसर प्रोग्राम को मुख्तसर करने के लिए कुछ हदीसों को छांट कर खुतबे में पढ़ा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्मत पर खुसूसी एतबार से निकाह को बहुत ज्यादा आसान फरमाया है, लेकिन बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि आज के दौर में इस उम्मत ने निकाह को क्या कर दिया, इतना मुश्किल बना दिया, इतना मुश्किल बना दिया कि जब घर में कोई औलाद पैदा होती है तो खुसूसी एतबार से अगर वो पैदा होने वाली लड़की है तो बाप के दिमाग में पैदा होते ही उसके निकाह का खर्चा दिमाग में आ जाता है। अब उसकी शादी कैसे करूँगा, अब उसका निकाह मैं कैसे करूँगा। हालांकि ये निकाह ये आम जरूरत है, निकाह ये क्या है,
आम जरूरत है, निकाह ये फितरी जरूरत है। अगर कोई इंसान इसका इनकार करता है तो गोया कि वो फितरत से बगावत करता है, और फितरत से बगावत करने वाला इंसान तबाह हो जाता है। फितरत से बगावत करने वाला इंसान हराम खुरी की तरफ चला जाता है, हलाल से दूर हो जाता है। ये इंसान के फितरत का तकाजा है, फितरत है। भूख लगी तो उसको खाना दे, अगर वक्ती तौर पर हलाल रोजी ना दी जाए तो फितरत हराम की तरफ जाएंगी। फितरत है, एक उम्र होने के बाद उसको एक जिस्मानी ख्वाहिश पैदा होती है, एक नफसानी ख्वाहिश पैदा होती है। ये अल्लाह ने इंसान की फितरत में डाला है। अगर वक्ती तौर पर जब ख्वाहिश पैदा हो जाए, अगर हलाल तरीके पर उसकी फितरत को पूरा ना किया जाए, उसकी ख्वाहिश को पूरा ना किया जाए, तो वह फितरत बागी बन जाएंगी और बगावत करके हलाल से हटके कहां जाएंगी, हराम की तरफ जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बच्चा पैदा हो जाए तो बच्चे के पैदा होने पर उसके कान में, सीधे कान में आजान दी जाए और उल्टे कान में इकामत दी जाए, और माँ बाप को चाहिए कि उसका एक उम्दा और अच्छा इस्लामिक नाम रखे जिसके माना अच्छे हो, जिसका तर्जमा अच्छा बनता हो, सहाबा के ऊपर हो, नबियों के ऊपर हो, ये नहीं कि हीरो के ऊपर और फिल्मी ड्रामों एक्टरों के ऊपर हो। ऐसा ऐसा नाम रखते हैं कि जिसका जबान से तलफ्फुज अदा करना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है, जिसका तलफ्फुज अदा करना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। नाम सहाबा के ऊपर नाम रखो, 1,24,000 सहाबा है। नबियों के ऊपर नाम रखो, हमारे बच्चों के। नामों का असर बच्चों पर होता है, सिफात पर उसका असर होता है। सिफात पर क्या होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नवासा हुआ हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु। हजरत अली आए, कहा कि या रसूल अल्लाह बेटा हुआ है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि नाम क्या रखा। हजरत अली ने फरमाया कि अल हर जंगजू। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं, हसन नाम रखो, खूबसूरत। फिर हुसैन पैदा हो गए, फिर आए कहा या रसूल अल्लाह बेटा हुआ है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया क्या नाम रखा है, कहा अल हर, क्योंकि पहले नहीं रखा गया ना, तो दूसरे का नाम हर रखा। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं, हुसैन नाम रखो। ये नामों की उमदगी की तरफ इशारा है कि जब बच्चा पैदा हो जाए तो क्या रखना चाहिए, अच्छे और उमदा नाम रखने चाहिए, ये माँ बाप का हक है। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब बच्चा बोलने लगे तो तुम्हें चाहिए कि उसकी तरबियत इस तरह से करें कि उसका पहला बोल अल्लाह का निकले, उसके जबान से पहला कलिमा क्या निकले। और ये कब निकलेगा, उसको अब्बा अब्बा कहने के बजाय रब्बा रब्बा कहेंगे तो जबान से सबसे पहले रब निकलेगा। जब जिस बच्चे का पहला बोल अल्लाह निकलेगा तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उस अल्लाह के बोल की बरकत से अल्लाह उस माँ बाप के पिछले सारे गुनाहों को माफ कर देंगे। उठते बैठते सुलाते जगाते हर वक्त में उसको क्या करवाओ, अल्लाह बोलो, अल्लाह कुदरत वाले, अल्लाह रहीम, अल्लाह करीम, अल्लाह सत्तार है, अल्लाह गफ्फार है, अल्लाह खिलाने वाले, अल्लाह पिलाने वाले, अल्लाह कायनात को चलाने वाले, अल्लाह बारिश को बरसाने वाले, रात को दिन में, दिन को रात में तब्दील करने वाले, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जब सुबह से शाम तक बच्चे के सामने घर में अल्लाह का तज़किरा होगा तो ना चाहते हुए भी बच्चे के ज़बान से क्या निकलेगा, अल्लाह निकलेगा। और अल्लाह का लफ्ज़ इतना आसान है, इतना आसान है कि उसके लिए दांतों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो बच्चा जब बोलने लगेगा तो क्या बोलेगा, उसके लिए क्या लगती है, मेहनत लगती है, घर के माहौल में क्या लगती है, इंशाअल्लाह का लफ्ज़ बोले, सुभानअल्लाह का लफ्ज़ बोले, माशाअल्लाह का लफ्ज़ बोले, अल्हम्दुलिल्लाह का लफ्ज़ बोले, लाइट चली गई इन्ना लिल्लाह बोलने की आदत डाले, लाइट आई अल्हम्दुलिल्लाह बोलने की आदत डाले, किसी की तरफ से अगर बुरी खबर आई है तो इन्ना लिल्लाह बच्चों के सामने बोले ताकि बच्चों के कान में गिरे। अरे आज तीन तीन चार चार साल के बच्चे बड़े बड़े पोएम सुना देते हैं, क्यों, इसलिए कि सुबह से लेकर शाम तक उनके हाथ में मोबाइल होता है, यूट्यूब और इंटरनेट पर बैठे हुए हैं, तो जो देखा जो सुना रात दिन वही क्या करते, गुनगुनाते रहते। अगर उसको अल्लाह का लफ्ज़ बुलवा, जो कि मुश्किल है वो उनके लिए आसान हो गया, वजह मेहनत उस पर ज्यादा हो गई। अगर जो आसान है अगर उस पर मेहनत की गई तो उसके लिए वो चीज कितनी आसान होगी, वो चीज उसके लिए कितनी आसान। इसीलिए उसको क्या करवाओ, बार बार अल्लाह का नाम बुलवाओ, उठते बैठते बुलवाएंगे इंशाल्लाह। तीन बातें होंगी, अजान, इकामत और नाम अच्छा रखें, तीसरे नंबर पे उसको अल्लाह का लफ्ज बुलवाओ। 7 साल की उम्र का जब हो जाए तो उसको नमाज पर तलकीन करो, नमाज के पढ़ने पर बेटा नमाज पढ़ा करो, बेटा नमाज ही अल्लाह का हुक्म है, नमाज हम पर फर्ज है,
तुझ पर नहीं है, लेकिन जब फर्ज हो जाएंगी उस वक्त तक तुझे आदत होनी चाहिए। बेटा ये अल्लाह इससे राजी होते हैं, बेटा नमाज पढ़ने से अल्लाह हर चीज अता करते हैं, जो मांगे अल्लाह से मांग, नमाज पढ़ ले, नमाज पढ़ेगा अल्लाह से मांग, अल्लाह तुझे दे देंगे। अब्बा क्या देंगे, अब्बा के पास क्या है जो अल्लाह के पास नहीं है? अब्बा की तिजोरी खत्म हो सकती है, अब्बा की जायदाद खत्म हो सकती है, अब्बा की प्रॉपर्टी एक ना एक दिन खत्म हो सकती है, अब्बा के अकाउंट को जवाल आ सकता है, लेकिन अल्लाह के अकाउंट को कभी भी जवाल नहीं आएगा। अल्लाह की जायदाद में रत्ती बराबर कमी नहीं आएंगी। तो मखलूक की तरफ से बच्चे के जहन को मोड़ कर खालिक की तरफ फेरे और अल्लाह से मांगने वाला बनाए। अगर बच्चे को अल्लाह से मांगने का आदि बना लिया तो तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं, वो आगे की जिंदगी खुद जी लेगा, आगे की जिंदगी वो खुद जी लेगा। अल्लाह है, अल्लाह सारी कायनात को पालते हैं, कि अल्लाह उसे नहीं पालेंगे? जो माँ बच्चे को पैदा करते के साथ मर जाती है, क्या उसके बच्चे बड़े नहीं होते? एक यतीम खाना है जहां पर हजारों बच्चे यतीम पलते हैं, क्या वो बच्चे बड़े होकर शादी ब्याह नहीं करते? क्या बड़े होकर कारोबार और जायदाद नहीं खरीदते? दुनिया है अल्लाह की मर्जी पर चलती है, अल्लाह पालने वाले हैं। बच्चों को अल्लाह के बोल बुलवाओ, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे कराओ। तो 7 साल की उम्र पर क्या करो, बच्चे को नमाज पढ़ने की तलकीन करो, मारो नहीं, तलकीन करो। लेकिन एक बात कहूं, बच्चे को कहने से पहले माँ बाप को चाहिए कि पहले खुद अमल करें। इसलिए कि जो बच्चे हैं माँ बाप को देखकर बड़े होते हैं, माँ बाप से हर चीज सीखी जाती है, मोहब्बतें, नफरतें, आदतें, इबादतें, अखलाकियात, हर चीज बच्चे किससे सीखते हैं? माँ बाप से। बाप घर में बैठा है, बेटे से कह रहे आजान सुना नहीं, जा मस्जिद में। बेटा क्या कहेंगे, कहां उसका हरगिज न मानेंगे दुनिया, जो खुद अपनी बात पर आमिल ना होगा, जो खुद अपनी बात पर अमल नहीं करेगा ना, तो उसकी दुनिया भी उसकी नहीं मानेगी। इसीलिए अगर बच्चों को फराइज पर लाना है तो माँ बाप को चाहिए कि क्या करें, पहले खुद तहज्जुद के पाबंद बने। हमारे बच्चे नाफरमान बनते जा रहे, हमारे बच्चे बागी बनते जा रहे, हमारे बच्चे नाशुकरे बनते जा रहे। दुनिया की सारी नियामतें जबान पर नाशुकरी के अल्फाज हैं, सब कुछ के बावजूद क्यों? इसलिए कि उनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं है, उनके दिल में आखिरत की मोहब्बत नहीं है, तुमने उसको आखिरत की तरफ फेरा ही नहीं है। तो दुनिया जितनी भी दो कम गिरेंगी, दुनिया जितने भी दो कम। हजरत फातिमा ने आकर शिकायत की रदी अल्लाह अन्हा, कहा कि अब्बा या रसूल अल्लाह, मैं सुबह से लेकर शाम तक काम करती हूँ, कुएं से पानी निकालती हूँ तो रस्सी खींच खींच के हाथ में घट्टे पड़ गए, एक ही चमड़ा है, उसी पर घोड़ों को जानवरों को चारा देती हूँ और उसी को साफ करके रास्ते बिस्तर बना के सो लेती हूँ। अब्बा काम काज के लिए चक्की पीस पीस के मेरे हाथों में घट्टे पड़ गए, गुलाम दे दीजिए, आपके खिदमत में दूर दूर से गुलाम आते हैं, एक आधा खादिम दे दीजिए। वक्त के बादशाह है अल्लाह के रसूल, नबी हैं, चाहते तो दे सकते थे, लेकिन अपने बेटी की तवज्जो दुनिया से हटा के अल्लाह के रसूल ने आखिरत की तरफ फेर दिया। फरमाया कि बेटी सबर करना, और जब रात हो जाए, जब सोने लगे तो 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ के सोया कर, अल्लाह तेरे सारे दिन भर की थकावट को दूर कर देगा। आखिरत का तोहफा दे दिए, क्या दे दिए? आखिरत का तोहफा दे दिए, मांगे के फौरन दे दिए। इन्हें ऐसा भी नहीं कि नहीं दे सकते थे, दे सकते थे। आज हमारे पास है तो हम क्या समझते हैं, यार मैं मेरी औलाद के लिए, मैंने जो नहीं किया वो मेरी औलाद करेंगी। ये दुनिया आयश करने की जगह है नहीं, ये दुनिया काम की जगह है, कब्र आराम की जगह है और जन्नत आयश की जगह है। हम तो जन्नत में आयश करेंगे, यहां नहीं। अपने बच्चों को भी आखिरत का आदि बनाओ, अल्लाह से मोहब्बत दिलवाओ बच्चों को। तो 7 साल की उम्र के बाद बच्चों को नमाज की तलकीन करें, 10 साल होने के बाद बच्चों को क्या करें, उनका बिस्तर अलग करें। अगर भाई बहन हैं तो उनका बिस्तर अलग करें, और अगर लड़का है तो माँ से उसका बिस्तर अलग करें, अगर लड़की है तो बाप से उसका बिस्तर अलग करें। शरीयत ने इतना ख्याल रखा है। और जब बच्चा बालिग हो जाए, अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसका क्या करा दिया जाए, निकाह करा दिया जाए। जब बच्चा बालिग हो जाए
تو اس کا نکاح کرا دیا جائے. یعنی اللہ کے رسول نے جتنا فطرت انسان کو, انسان کی فطرت کو جتنا سمجھا ہے اور انسان کے فتنے کو جتنا سمجھا ہے اور انسان کے احساسات کو اللہ کے رسول نے جتنا سمجھا ہے اتنا کائنات میں کسی نے نہیں سمجھا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ابھی تو 20 سال کا بچہ ہو گیا, لیکن لوگ کہتے ہیں کہ بچے تو ہمارے ابھی بچے ہیں, میرا بیٹا تو ابھی کیا ہے, بچہ ہے. لیکن جو نکاح کے بعد کے جو سارے احساسات ہوتے ہیں, جو سارے جذبات ہوتے ہیں, اللہ رب العزت نے بالغ ہونے کے بعد اس کے اندر ڈال دیے ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں, ٹھیک ہے 15 سال کی عمر میں بالغ ہو گیا لڑکا اور لڑکی 12-13 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتی ہے. اگر اس عمر میں نہیں کرتے ہیں, جس طرح سے یہاں کا قانون ہے 18 سال سے پہلے نکاح نہیں کر سکتے, 20 سال کی عمر اتنا تو کریں. انتظار کرتے ہیں, لڑکا 25 سال کا ہو گیا, لڑکا 35 سال کی عمر کا بھی نکاح میں نے پڑھایا ہے جس کا ابھی تک نکاح نہیں ہوا ہے, پہلا نکاح ہے, کتنی عمر 30 سال 35 سال, کیوں, جاب کر رہا تھا, نوکری تلاش کر رہا تھا. ارے رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے, اس کو کیا کھلائیں گے, تو کیا خود اپنے آپ کو کما کے کھلاتا ہے, تجھے بھی اللہ کھلاتے ہیں, اسے بھی اللہ کھلائیں گے. آنے والا اپنا رزق ساتھ میں لے کر آتا ہے, آنے والا اپنا رزق ساتھ میں لے کر آتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نکاح کو عام کرو اور نکاح کا رواج ڈالو, نکاح کی عادت ڈالو, نکاح کرتے رہو اور نکاح کر کے اللہ سے اپنی غربت کو دور کرو. کیا کرے حضرت عمر, نکاح کر کے اپنی غربت کو اللہ سے دور کرو. لاجک سمجھ رہے ہیں, نکاح کریں گے تو پہلے ایک روٹی کھاتے تھے, لڑکی آئی تو آدھی آدھی کھانا پڑے گا, یہ لاجک ہے. لیکن حضرت عمر کیا کہہ رہے ہیں کہ نکاح کریں گے تو اللہ تمہاری غربت کو دور فرمائے گا. اس سے پتا چلا کہ آنے والا اپنا رزق ساتھ میں لے کر آتا ہے, یا ہو سکتا ہے کہ جو آئیں گی اللہ اس کی برکت سے تمہارے رزق کو بڑھا دیں گے, اللہ اس کی برکت سے تمہارے رزق کو اللہ بڑھا دیں گے. اس کے اندر جو ہے آج کا معاشرہ بہت بڑی غلطی کر رہا ہے, اسی لیے گناہ عام ہوتے جا رہے ہیں. 15-15 سال کی نوجوان لڑکیاں, 20-20 سال کی نوجوان لڑکیاں گناہوں کی طرف مائل ہو رہی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے, وقت پر ان کا نکاح نہ کیا گیا, وقت پر ان کا نکاح نہ کیا گیا. نکاح کرا دو, روانہ کر دو, پھر وہ اپنی زندگی جی لیں گا, وہ اپنی زندگی جی لیں گی, اللہ ان کی مدد فرمائے گا, وہ گناہوں سے بچے گا. پھر بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر نکاح وقت پر کر دیا, یعنی 15 سال اور 20 سال کے بیچ میں کر دیا, تو بچے کے کریئر کا کیا بنے گا, بچوں کے ایجوکیشن کا کیا بنے گا. کریئر اور ایجوکیشن یہ نکاح کے لیے رکاوٹ نہیں بن سکتے. کیا نکاح کرنے کے بعد لوگ پڑھتے نہیں, نکاح کرنے کے بعد لوگ کریئر بنا نہیں سکتے, نکاح کرنے کے بعد لوگ جاب پہ نہیں جا سکتے. الٹا نکاح کرنے کے بعد تو انسان کا, مولانا ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ سے ایک نے سوال کیا کہ حضرت نکاح کرنے کے بعد تو ذہن منتشر ہوگا, ذہن بٹے گا, ذہن ادھر ادھر بھاگے گا, پھر ہم لوگ کیا ہو جائیں گے, ڈسٹرب ہو جائیں گے. تو حضرت مولانا ذوالفقار صاحب نے فرمایا کہ نہیں, نکاح کرنے کی برکت سے اللہ, نکاح کرنے کی وجہ سے اس کے سوچ کو پاکیزہ بنائیں گے, اللہ اس کے خیالات کو پاکیزہ بنائیں گے. جو سوچ نکاح کرنے سے پہلے ادھر ادھر بھاگتی تھی, چار کو اپنی سمجھتا تھا, جیسے ہی نکاح کریں گے تو نکاح جس سے کیا ہے اس کو کیا سمجھے گا, بس اسی کو اپنی سمجھے گا. کالج میں جائیں گے, جو دکھے گا وہ میرا, جو دکھے گا وہ میرا. لیکن جب نکاح ہو گیا تو میرا تو گھر پہ بیٹھا ہوا ہے, میری تو گھر پہ, یہ سوچ بدل جائیں گے انسان, اللہ اس کو اس گناہ سے بچائیں گے. یہ بہت بڑے گناہ کی طرف دائی ہیں, آپ اس کو سمجھ نہیں سکتے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نکاح کرنے کے لیے پیسے جمع نہیں ہوئے. اللہ کے رسول نے فرمایا ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤونا, سب سے برکت والا, سب سے عظمت والا نکاح وہ ہے جس نکاح میں خرچہ سب سے کم ہو. خرچہ کیا ہو, سب سے کم خرچے والا نکاح یہ کامیاب نکاح ہے, سب سے کم خرچے والا نکاح یہ برکت والا نکاح ہے, سب سے کم خرچے والا نکاح یہ عظمت والا نکاح ہے, سب سے کم خرچے والا نکاح یہ خوبی والا نکاح ہے. آج لوگ نکاح میں زیادہ خرچہ کرنے کو فقر سمجھتے ہیں. میں مالدار, دیکھ کتنے بلایا میرے بیٹے کے نکاح پہ, 10 ڈش بھی رکھو گے نا تو لوگ 11 ڈش پر تانے دے کے جائیں گے. 10 ڈش کھانے کے لیے رکھے, جو کھانا یہ وہ یہ سب, پھر نکلتے وقت بولیں گے کیا سلا آئس کریم نہیں رکھے, اتنا سب کچھ رکھے فائدہ کیا, دنیا ہے کیا ہے, یہ کسی پر خوش نہیں ہوں گی.
अल्लाह को राजी करो। क्या करो? अल्लाह को राजी करो, सादगी से निकाह करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि निकाह को ऐलानिया तौर पर करो, ऐलान करके करो, और अपने निकाह को मस्जिदों में करने का रिवाज डालो, अपने निकाह को मस्जिदों में पढ़ाने का रिवाज डालो। ये अल्लाह के रसूल की हदीस है। सादगी से निकाह, माल रहने के बाद सादगी से निकाह करना, यह आजमाइश है। अगर किसी के पास माल है ही नहीं, वो अगर सादगी से करता है तो ये तो मजबूरी हो गई, लेकिन फिर भी उसको करना चाहिए। लेकिन किसी के पास माल है फिर वो सादगी से निकाह कर रहा है, ये उसके इम्तिहान का मौका है। इससे अल्लाह ज्यादा खुश होंगे। अल्लाह ने माल दिया है, गरीब बच्चों पे खर्च करे, यतीमों के निकाहों में खर्च करे, बच्चों के एजुकेशन में खर्च करे, मुस्लिम कौम की तरक्की पर खर्च करे अल्लाह ने अगर माल दिया है। इसीलिए आज हमारी कौम जो तरक्की से पीछे है ना, उसकी वजह कि गैर जरूरी चीजों पर हमारे माल सर्प हो रहे हैं। जहां नहीं सर्प होना चाहिए था, जहां नहीं खर्चा होना चाहिए था, वहां पर हमारा माल क्या हो रहा है? निकाह के लिए महर के अलावा कोई चीज जरूरी नहीं है, सिर्फ महर फर्ज है, वो भी आज के जमाने में 2000 से ऊपर, उससे नीचे नहीं। तो 2000 नहीं होते किसी के पास, सबके पास होते हैं। दूल्हे का जूता महर की रकम से ज्यादा कीमत का होता है, उसका सूट बूट, उसके गले का हार 10-20 हजार रुपए का हार होता है उसके गले। ये शैतान ने क्या कर दिया? गैर जरूरी चीजों पर मुसलमानों को लगा दिया। फिर बच्चियों के निकाह लेट से लेट होते चले जा रहे, फिर आज का ये गंदा माहौल, ये फितने और फसाद का दौर, और इंटरनेट और सोशल मीडिया की फरावानी, ये वक्त से पहले हमारे बच्चों को गुनाह में मुब्तला कर देती है। 20-25 साल के उम्र के नौजवानों ने आज के दौर में इतने गुनाह कर चुके होते हैं कि पहले जमाने के 70 साल का बूढ़ा भी इतने गुनाह नहीं करता। असबाब इतने हैं आज के जमाने में गुनाह। इसीलिए वक्त से पहले, वक्त से पहले का मतलब आज का जो माहौल है, 25 साल में निकाह और 23-24 साल में निकाह, इस रिवाज को खत्म कर दो। जब बच्चा बालिग हो जाए तो आज के कानून 18 साल के वक्त में या 20 साल की उम्र में बच्चों का क्या करा दो? निकाह करा दो, सादगी से निकाह करा दो। अल्लाह बरकत देंगे, मस्जिद में लाओ, पर्दे का एहतमाम भी होगा, हॉल का खर्चा भी बचेगा, और निकाह के वक्त में, निकाह के प्रोग्राम में, शादी के प्रोग्राम में खाने का खर्चा भी इस्लाम की तरफ से नहीं है, जबरदस्ती अपने ऊपर उसको लादो नहीं। इन्ना दीन युसुर, दीन आसान है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया दीन तुम पर हमने क्या बनाया है? आसान। जो दीन में सख्ती करेगा दीन उस पर गालिब आएगा। मेहंदी जरूरी, हल्दी जरूरी, रज्जाका जरूरी, शरीयत कहते हमने तो नहीं कहा, तुमने कहा ठीक है करो, अब तुम पर भारी गिरेगा। पैसे लोन से निकालो, कर्जा मांगो, इससे कर्जा लो, उससे कर्जा लो। कर्जा इंसान के मोहब्बत को खत्म कर देता है और मुआशरे में उसको जलील कर देता है। जब जरूरत थी नहीं तो कर्जा लिया क्यों? शरीयत ने नहीं कहा था। पूरे पूरे इस्लाम पे आ जाओ, फिर देखो जिंदगी कैसी सुकून वाली गुजरती है। तो निकाह के मौके पर महर के अलावा कोई चीज जरूरी नहीं, जरूरी कोई चीज नहीं। वलीमा है वो सुन्नत है, फर्ज और वाजिब भी नहीं है, वो भी एक बकरी, वो बकरी भी नहीं, हैसियत के मुताबिक, जिसकी जो हैसियत है उसके मुताबिक करे। तो मस्जिदों के अंदर ईसाई और यहूदी लोग जो है ना, करोड़पति क्यों ना हो, लेकिन जब अपने बच्चों की निकाह की बारी आती है तो इबादत गाहों में निकाह करते हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि आज हम मुसलमान जब माल ज्यादा हो गया तो निकाह को बड़े से बड़े हॉल के अंदर बुक कर देते हैं और मस्जिदों से दूर, फिर गाने बजाने, फिर वो विवाह, फिर वो सारी गुमराहियां, सारी बेपर्दगी, मर्द और औरतें साथ में खाना खा रही हैं, इस साथ के अंदर क्या हो रहा है? एक दूसरे का ईमान खराब हो रहा है। इसके लिए शरीयत में आसानी है, शरीयत में सुकून है, शरीयत में बरकत है, शरीयत में आफियत है, शरीयत में राहत है, शरीयत में खूबी है। इन अअज़म अन्निकाह बरकत अयसरहु मऊना, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सबसे बरकत वाला निकाह वो है जिस निकाह में क्या हो, बोलो, खर्चा सबसे कम, सबसे कम खर्चे वाला निकाह। पुराने कपड़े पर भी निकाह हो जाता है। इंशाल्लाह निकाह के ताल्लुक से तफसीली बात, महर कितना होना चाहिए, क्या चीज जरूरी है और क्या चीज गैर जरूरी, जो हमारे अंदर जरूरी से ज्यादा हमारे मुआशरे में दाखिल हो गई है, इंशाल्लाह उसका तस्किरा आइंदा जुमा को किया जाएगा। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।